नमस्कार दोस्तों, टेक्नोकैट ट्यूटोरियल क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको फिर बताने जा रहा हूँ सॉलिडवर्क्स पे स्केच के बारे में। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने जो टूल्स के बारे में बताया था, वो टूल्स का इन्फॉर्मेशन आपको होना चाहिए। कौन सा टूल्स कहाँ पे यूज होगा और कौन सा टूल्स कहाँ पे यूज नहीं होगी। तो दोस्तों, चलते हैं। एक प्रोफाइल बनाना है 2D, उसके बाद 3D में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले सॉलिडवर्क्स को ओपन करेंगे और फाइल में जाने के बाद न्यू पे क्रिएट करेंगे और पार्ट्स सेलेक्ट करके ओके करेंगे। तो एक बॉक्स ओपन होगा जो यूज़र इंटरफेस, ये यूज़र इंटरफेस कहलाता है। बेसिकली इस पर जो भी ऑब्जेक्ट क्रिएट कीजिएगा वो इस पर कंप्लीट आ जाएगा। तो सबसे पहले टॉप प्लेन को सिलेक्ट करेंगे। जो भी ऑब्जेक्ट है उसको ड्रॉ करने के लिए स्केच में जाएंगे। और दोस्तों, इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि सेंटर लाइन का बेसिकली ज़्यादातर यूज करें। सेंटर लाइन का यूज करने पे आपको ये बेनिफिट होगा कि आप कोई एक ऑब्जेक्ट बनाकर उसको मिरर इमेज, कॉपी, बहुत सारे उससे हेल्प ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं सर्कल ड्रॉ करूँगा। मुझे ऑब्जेक्ट दिखा देना चाहिए कि कौन सा ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शो कर दूंगा कि ये ऑब्जेक्ट बनाना है, और फ्रंट पेज पे भी मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो सबसे पहले सर्कल ड्रॉ करेंगे, एक सर्कल एंड 2 सर्कल। तो इसका डायमेंशन भी मेजर कर लेंगे। डायमेंशन 22 mm एंड सेकेंड सर्कल डायमेंशन 20 mm। तो ये एक सर्कल हो गया जो सेंटर से, इसका जो सेंटर से इसकी डायमेंशन 57 mm है। नाउ अगेन ये सेंटर से जो सर्कल ड्रॉ करेंगे, 3 सर्कल ड्रॉ करेंगे। पहला जो सर्कल का डायमेंशन है 78 mm एंड सेकेंड सर्कल का डायमेंशन 58 mm एंड थर्ड सर्कल का डायमेंशन 22 mm। अब दोस्तों, अब मुझे पैटर्न करने के लिए एक सर्कल को ड्रॉ करूंगा, उसका डायमेंशन दूंगा, उसके बाद उसको पैटर्न कर दूंगा। नंबर ऑफ सर्कल कितनी होनी चाहिए वो भी मैं रिप्रेजेंट कर दे रहा हूँ। टोटल नंबर ऑफ सर्कल 6 होगा, जो स्मॉल सर्कल। सबसे पहले ये सर्कल का डायमेंशन लेंगे। अगर दोस्तों सर्कल पे अगर अच्छा कमांड है, अगर जो स्केचिंग पे आपका अच्छा कमांड है, तो आप कितनी भी कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट हो उसको ड्रॉ कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी हाइट सबसे पहले एक और सर्कल ड्रॉ होगा जिसकी डायमीटर 32 mm होगा, 32 mm। तो दोस्तों, ये जो लाइनिंग मैंने ड्रॉ किया था, इसका बेसिकली यूज मैं बता रहा हूँ आपको। पॉइंट से इसकी डायमेंशन देने की कोई ज़रूरी नहीं है। ये डायमेंशन देना है, जो इसकी डायमेंशन है 2.5
45 mm। नाउ इसको मिरर करेंगे। मिरर करने के बाद रेफरेंस लाइन का क्या इम्पोर्टेंट है ये आपको अभी पता चल गया है कि कैसे सेंटर लाइन का यूज कर सकते हैं। ट्रिम कर देंगे। तो दोस्तों ये ऑब्जेक्ट एक कंप्लीट बना है। इस सर्कल को कंस्ट्रक्शन लाइन के लिए अप्लाई कर देंगे। नाउ सर्कुलर पैटर्न में जाकर सिलेक्ट कर लेंगे सभी पॉइंट्स को एंड नंबर ऑफ स्मॉल सर्कल 6, देन ओके। ये ऑब्जेक्ट बन गई है अप्रोक्स 50%। नाउ सेकेंड सर्कल अगर मैं मिरर इमेज का यूज करूं तो सबसे पहले जो ये सर्कल है इसको डायमेंशन दे दो कंप्लीट 36 mm डाया एंड ए स्मॉल सर्कल 18 mm डाया। नाउ ये सेंटर पॉइंट से ये सेंटर पॉइंट की जो डायमेंशन होगी ये सेंटर पॉइंट से ये सेंटर पॉइंट की डिस्टेंस 104 mm है एंड सेकेंड ये सर्कल से ये सेंटर पॉइंट की डिस्टेंस 45 mm। तो दोस्तों ये हाफ हो गया। अब इसको सबसे पहले इसका डायमेंशन 184 mm सबसे पहले मैं मिरर इमेज करता हूँ ये ऑब्जेक्ट एंड ये ऑब्जेक्ट रिस्पेक्ट टू सेंटर लाइन। ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब इसको कनेक्ट करूँगा। ठीक है दोस्तों, नाउ अगेन ये सर्कल को सिलेक्ट करके (42 mm डाया 42 mm रेडियस। दोस्तों तो यहाँ तक
आने के बाद सबसे पहले जो नेक्स्ट जो लास्ट में मैंने सर्कल ड्रॉ किया था उसका डायमेंशन 84 डायमेंशन दे देंगे और थ्री पॉइंट टेंजेंट से थ्री पॉइंट टेंजेंट के हेल्प से एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे जिसकी रेडियस 92 होनी चाहिए। Again, ये रेडियस असाइन कर देंगे 92। अगेन एक और सर्कल लेने के बाद एक सर्कल इसकी डायमेंशन 40 mm रेडियस हो जाए, 40 mm डायमीटर हो जाएगी। अब पहुंचते हैं जो टेंजेंट करना है, कंट्रोल प्लस फर्स्ट सर्कल एंड सेकेंड सर्कल, देन टेंजेंट अगेन फर्स्ट सर्कल एंड सेकेंड सर्कल, देन ओके टेंजेंट, देन ओके। अब जो पार्ट्स बचा उसको ट्रिम कर देंगे, ये ट्रिम हो गया। अब बेसिक जो मिरर करना है, मिरर इमेज, तो जो मेरा पार्ट्स है उसको सिलेक्ट करूँगा, लाइन, और यहाँ पे ट्रिम करना चाहिए लेकिन ट्रिम नहीं हो पाया, मैं अभी उसको ट्रिम करता हूँ। पहले मिरर कर लूँगा, कर लेने के बाद ये मिरर हो गया। अब ट्रिम के लिए फर्स्ट सर्कल एंड ये भी सर्कल ट्रिम होगा, ये भी ट्रिम होगा एंड ये भी ट्रिम। तो दोस्तों ये ऑब्जेक्ट बन गई है कंप्लीट। अब इसको 3D में कन्वर्ट करने के लिए फीचर में जाने के बाद ऑब्जेक्ट, सेकेंड ऑब्जेक्ट, सेकेंड, दोस्तों ये टूल्स बन गई ऑब्जेक्ट। तो बेसिकली दोस्तों जो मेरा मेन पर्पस था इसको बनाने का वो 2D था। ये बनाने का मेन पर्पस था जो कंप्लीट डिफाइन होना चाहिए। तो थैंक यू दोस्तों मेरे इस वीडियो को देखने के लिए। मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा कि सॉलिडवर्क्स में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस चीज़ को फॉलो करना चाहिए, किस चीज़ को फॉलो नहीं करना चाहिए।